Hi guys, welcome to DMA Learning Point. These are the important questions of your economics second year. ओके तो लॉन्ग क्वेश्चंस आपके लिए दिए गए हैं जो कि राउंड करे हुआ है, तो आप राउंड करके जो भी राउंड करे हुआ उसको आपको पढ़ना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड गन शॉट है. ओके ऊपर लॉन्ग है और नीचे शॉर्ट आंसर्स हैं. कंटिन्यूशन देखो इसका नेक्स्ट पेज कंटिन्यूशन है. जितने भी आपके राउंड फिगर हैं ब्लू से राउंड किया गया है वही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड गन शॉट क्वेश्चन है. ओके सो सीधी नेक्स्ट टू BACQs, आपको जो राउंड किया गया है वही BACQs आपको एग्जाम के लिए पढ़ना है. कंटिन्यू see the continuation of this one. Okay.